गियर असेंबली है, उसमें ये बी बेल्ट है और ये आपका गियर बॉक्स है पूरा। ड्राइव असेंबली जिसे बोल सकते हैं आप, ड्राइव असेंबली है। ये आपका क्या है, मोटर सेफ्टी कवर है, ये जो ऊपर लगा हुआ है। ड्रेन मोटर है आपकी, ठीक है, टॉर्क मोटर भी कहते हैं इसे, ड्रेन मोटर भी कहते हैं। काम कैसे करते हैं, जैसे आप इसको 220 वोल्ट यहाँ लिख रखा है सप्लाई देंगे तो ये क्या है, इसको ड्रेनेज करेगा, ड्रेन खींचेगा पंप से, ठीक है। तो जो भी वेस्ट वाटर वगैरह चाहे आपका वॉश का हो चाहे स्पिन का हो, वो क्या है बाहर निकल जाएगा इस तरीके से। कैपेसिटर है सेम आपके मोटर के लिए। ये साइड में जो लगे हुए हैं आपके क्या है, सस्पेंशन है, वो स्ट्रम्स वगैरह वो आपको क्या है बैलेंस करने के लिए, जिस पर ये टिका हुआ रहता है, ठीक है। तो उसके लिए सस्पेंशन दे रखे